हेलो बच्चों, क्या आप तैयार हो एक मजेदार सफर पर? आज हम चलेंगे कंस्ट्रक्शन साइट यानी निर्माण स्थल की ओर, जहां आपको मिलेंगे मजेदार और ताकतवर वाहन। ये है बच्चों ट्रैक्टर। इसे इंग्लिश में ट्रैक्टर कहते हैं। यह खेतों और मिट्टी में काम करता है और बहुत ताकतवर होता है। यह है बच्चों क्रेन। इसे इंग्लिश में क्रेन कहते हैं। ये ऊंचाई तक भारी चीजें उठाता है और इमारत बनाने में मदद करता है। यह है बच्चों डंपर ट्रक। इसे इंग्लिश में डंपर ट्रक कहते हैं। ये रेत, मिट्टी और पत्थर ढोता है और पीछे से सामान गिरा सकता है। ये है बच्चों बुलडोजर। इसे इंग्लिश में बुलडोजर कहते हैं। यह जमीन को समतल करता है और रास्ता साफ करता है। ये है बच्चों एक्सकवेटर। इसे इंग्लिश में एक्सकवेटर कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर खोदता है और बहुत गहरा गड्ढा बना सकता है। ये है बच्चों सीमेंट मिक्सर। इसे इंग्लिश में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सीमेंट को अच्छे से मिलाता है और इमारत बनाने में काम आता है। ये है बच्चों रोड रोलर। इसे इंग्लिश में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़क को दबाकर समतल करता है और बहुत भारी होता है। ये है बच्चों टिप्पर ट्रक। इसे इंग्लिश में टिप्पर ट्रक कहते हैं। ये सामान लाद कर पीछे से गिराता है और मलबा हटाने में काम आता है। ये है बच्चों टावर क्रेन। इसे इंग्लिश में टावर क्रेन कहते हैं। ये बहुत ऊंचाई तक सामान उठाता है और बड़ी इमारतों में इस्तेमाल होता है। ये है बच्चों बूम लिफ्ट। इसे इंग्लिश में बूम लिफ्ट कहते हैं। ये ऊंचाई पर इंसानों को ऊपर ले जाता है और मरम्मत या निर्माण में काम आता है। ये है बच्चों ट्रक। इसे इंग्लिश में ट्रक कहते हैं। ये भारी सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है और हर कंस्ट्रक्शन साइट पर दिखता है। ये है बच्चों बैकहो लोडर। इसे इंग्लिश में बैकहो लोडर कहते हैं। इसके आगे फावड़ा और पीछे खुदाई का हाथ होता है। यह छोटा लेकिन बहुत काम का होता है। यह है बच्चों व्हील लोडर। इसे इंग्लिश में व्हील लोडर कहते हैं। ये बालू, मिट्टी और पत्थर को उठाकर भरता है और ट्रक में डालने में मदद करता है। ये है बच्चों मोबाइल क्रेन। इसे इंग्लिश में मोबाइल क्रेन कहते हैं। ये चलती फिरती क्रेन होती है और भारी सामान को इधर उधर ले जाती है। ये है बच्चों स्किड स्टीयर लोडर। इसे इंग्लिश में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये छोटा होता है लेकिन चारों तरफ घूम सकता है और तंग जगहों में काम आता है। ये है बच्चों ग्रेडर। इसे इंग्लिश में ग्रेडर कहते हैं। ये जमीन को समतल और सीधा करता है और सड़क बनाने में काम आता है। ये है बच्चों वाटर टैंकर। इसे इंग्लिश में वाटर टैंकर कहते हैं। यह पानी भरकर निर्माण स्थल तक लाता है और धूल को दबाने में मदद करता है। ये है बच्चों कंक्रीट पंप। इसे इंग्लिश में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। यह सीमेंट को ऊपर तक पाइप से चढ़ाता है और ऊंची इमारतों में सीमेंट डालने में मदद करता है। यह है बच्चों पाइल ड्राइवर। इसे इंग्लिश में पाइल ड्राइवर कहते हैं। ये जमीन में गहरे खंभे गाड़ता है ताकि इमारत मजबूत बनी रहे। ये है बच्चों एक्सकवेटर। इसे इंग्लिश में एक्सकवेटर कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर खोदता है और बहुत गहरा गड्ढा बना सकता है। ये है बच्चों सीमेंट मिक्सर। इसे इंग्लिश में सीमेंट मिक्सर कहते हैं।